हेलो दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें। आज हम आपको 120 mm की कॉपर की केबल पर 120 mm की लग करने के बारे में बताते हैं। ये हमारे पास में 120 mm की केबल है। अब हम केबल के मुंह निकाल लेते हैं चाकू के द्वारा। केबल के नाप को सारे मुंह बराबर बराबर निकालें, कोई छोटा बड़ा ना करे। ध्यान रहे कहीं चाकू की हाथ पे लग नहीं जाए। सावधानी से काम करें। आप देख सकते हो मैंने किस प्रकार केबल के मुंह निकाल रहा हूँ। बहुत हार्ड केबल है, कॉपर की केबल है। कॉपर की केबल पर कॉपर के लग ही किए जाते हैं। अब हमने सारे मुंह निकाल लिए और देख रहे हैं कि सारे बराबर है। और केबल के मुंह पर हम लग को फंसा कर देखते हैं कि सही बैठ रही है या नहीं। थोड़ी कम हो तो और थोड़ा सा मुंह निकाल लेंगे। हमने ये केबल पे लगा दिए हैं। आप देख सकते हो अच्छे से। ये 120 की डाई है। ये प्रेस मशीन है। इसमें हमने 120 की डाई लगा के लगों को प्रेस मशीन से अच्छे से दबा लेवे। मैंने अच्छे से लगों को दबाया है। ये प्रेस मशीन है। इसमें तीनों वायरों को अच्छे से दबावे कि ये लूज ना रहे।
और अब हमने सारे लगों को प्रेस मशीन के द्वारा अच्छे से टाइट कर लिया है। और इसके बाद में हम इनके सारे मुंह पर टेपिंग कर दिया है।